हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय किचन फूड विद बैजंती। आज बना रही हूँ पनीर पैन रोल। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं ले लूँगी एक पैन। इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून ऑयल। ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए, अब इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून मस्टर्ड सीड, साथ में 1 टेबल स्पून क्यूमिन सीड यानी कि जीरा, और इसमें डालेंगे चॉप्ड ऑनियन। ये मैंने हाफ कप लिया है। अब इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून चॉप्ड ग्रीन चिलीज, 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, और इसको थोड़ी देर और भून लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे 1 कप ग्रेटेड पनीर, हाफ टेबल स्पून रेड चिली पाउडर, हाफ टेबल स्पून टर्मरिक पाउडर, और सॉल्ट डाल देंगे टेस्ट। अब इसमें डाल देंगे 1 टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर, और इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे कोरिएंडर लीव्स 2 टेबल स्पून, अब ये स्टफिंग रेडी हो चुकी है। अब बैटर बनाने के लिए यहाँ पर मैं ले लूँगी 1 कप मैदा। इसमें डालेंगे थोड़ा सा सॉल्ट और साथ में ऐड कर लेंगे 1 कप वाटर, और इसका एक हम बैटर बना लेंगे। हम गाढ़ा सा बैटर बना लेंगे। अब यहाँ पे हम एक पैन ले लेंगे, उसमें डालूंगी 1 टेबल स्पून ऑयल, अब हम इसमें बैटर डाल के इसको दोनों साइड से सेक लेंगे अच्छी तरह। अब हम इसकी दूसरी साइड भी सेक लेंगे। अभी इसको हमने ज़्यादा नहीं सेकना है, इसे हम ऐसे ही निकाल लेते हैं और एक और तैयार कर लेंगे। इसी तरह मैंने दूसरा भी तैयार कर लिया है। अब हम इसे भी निकाल देंगे। अब हम इसी पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, और जो हमने रोटियां तैयार की हैं इसको मैं दोबारा डाल दूंगी। अब हमने जो स्टफिंग तैयार की थी वो हम इसके इस तरह सेंटर में रख के इसको फोल्ड कर लेंगे।
अब इसे हमने इस तरह चारों साइड से इसको फोल्ड कर लेना है। इस तरह हमें इसको चारों साइड से पैक कर लेना है। अब इसे हम थोड़ी देर सेक लेंगे। अब ये तैयार हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब ये रेडी हो चुके हैं। इन्हें हम अपने मनपसंद शेप्स में काट के सर्व कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह मैंने ये ट्रायंगल शेप्स में काट दिए हैं। इसे हम टोमेटो केचप या फिर ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो एंजॉय कीजिए और इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थैंक यू सो मच।